इस वीडियो में दिखाया जाता है अगर फोन के ऊपर ये कवर लगाएं और फोन गलती से गिर जाए तो ये कवर खुल जाता है और फोन को गिरने व टूटने से बचा लेता है। लेकिन इस लड़के को भी हमारी तरह यकीन नहीं होता है, तो ये इसे ट्राई करने की कोशिश करता है और फिर ये भी अपने आईफोन में इस कवर को लगा लेता है और इसको ऊपर से नीचे गिरा देता है। अब देखते हैं कि ये कवर काम करेगा या नहीं, लेकिन उससे पहले प्लीज वीडियो को लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये क्या, ये कवर तो सैफली खुल गया, मतलब गजब, वाव।